आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं कि टाइपिंग कैसे करना चाहिए, कैसे शुरू करना चाहिए, कैसे हमारे पास टाइपिंग होता है। पूरा वीडियो अगर आप देखते हैं तो इसमें आपको पता चल जाएगा कि टाइपिंग कैसे करना चाहिए, वार्म अप कैसे करना चाहिए, कैसे 1 मिनट कुछ देर का ब्रेक लेना चाहिए, कैसे एरर कंट्रोल करना चाहिए, कैसे टेस्ट में बैठना चाहिए, कैसे हम टेस्ट स्टार्ट करने से पहले किस तरह से हम अपना मन को शांत रखेंगे, या फिर कह लीजिए कि हमारे कोचिंग में कैसा होता है, वो सारा चीज़ आपको हम इस वीडियो में दिखाएंगे। अभी हम वीडियो जो शूट कर रहे हैं इसके टाइमिंग है 10:30 बज रहा है, और जो स्टूडेंट अभी टाइपिंग कर रहे हैं वो मतलब उनका टाइमिंग है, बैच का टाइमिंग है 9 बजे से, रात में 9 बजे से लेकर 11 बजे तक। तो हमारा जो लास्ट बैच होता है 11 बजे रात को होता है, और वो 11 बजे तक लोग टाइपिंग करते हैं। बहुत अच्छे से सब लोग मेहनत कर रहे हैं। तो चलिए आप लोग को हम उन लोग को टाइपिंग कैसे करवाते हैं वो भी। चलिए तैयार हैं जी? देखिए पहले तो आपको एक बात बता देते हैं कि जो अभी आपको प्रैक्टिस कराएंगे वो एरर कंट्रोल और माइंड जो होता है ना कि मतलब मैटर पे भटकता है। जैसे पता क्या है ना कि 5 मिनट का अगर करते हैं तो हाथ कंट्रोल में रहता है, लेकिन 10 मिनट में नहीं रहता है, ठीक है। और मैटर पे हाथ कंट्रोल या फिर माइंड सेट रहना क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस चीज़ के लिए आपको ये प्रैक्टिस कराएंगे। सब लोग नोटपैड ओपन कर लीजिए। और सबसे पहले ABCD तो बहुत बार सुबह से लिख चुके हैं, लेकिन आपको बता दें कि एरर कंट्रोल करने के लिए सबसे अच्छा चीज़ जो है, सबसे आसान चीज़ है, और एरर बहुत अच्छा कंट्रोल होता है, वो किस चीज़ से होता है? आँख बंद करके ABCD कम से कम 5 मिनट मारना है। आँख बंद करके ABCD मारना। अब आँख बंद करके मतलब सोने टाइप का नहीं, मतलब ये है ना कि मेडिटेशन जैसे हम लोग करते हैं तो एक जगह फोकस करते हैं ना, तो उस तरह से जब हम ABCD लिखेंगे तो उस समय हम ध्यान देंगे कि कौन सा बटन कहाँ, जैसे ABCD ऐसे कर करके चलाएंगे, ठीक है। तो 5 मिनट इस बार आप नहीं लगाएंगे, इस बार 2 मिनट आप लोग को पहले कराएंगे, ठीक है। चलिए तैयार हैं? हम टाइम लगा रहे हैं और आप लोग के लिए चलिए स्टार्ट। एकदम आंख बंद करके ABCD लिखना है, ठीक है। मतलब कष्ट नहीं करना है आंख बंद नहीं, के सच में करना है, मतलब कि ये फील हो, ठीक है। स्पेस डालना है, A स्पेस B स्पेस C स्पेस ऐसे ऐसे कर करके डालना है ताकि एरर कंट्रोल में आए, ठीक है। और एकदम माइंड भी कंट्रोल में रहे, फोकस रहे। तो काम नहीं कर रहा है चलिए स्टॉप। तो ये आप लोग को हम समय दिए थे 2.5 मिनट, 2 मिनट बोले थे, 2.5 मिनट दिए। ये वो चीज़ है जो NTPC के 3rd नंबर इंस्ट्रक्शन में जो लिखा हुआ ना, वार्म अप करना है, जो स्टेप है ना दिया हुआ, पहला 1 मिनट वार्म अप लिखा हुआ, मतलब आपको अपने कीबोर्ड का अनुभव लेना है, ठीक है। मतलब कैसा कीबोर्ड है उसके लिए हम आपको यहाँ पर अभी फ़िलहाल जैसे 2.5 मिनट या 5 मिनट या 10 मिनट तक का भी ABCD का प्रैक्टिस कराएंगे, लाइक वार्म अप। मतलब वहाँ पर जाके हम अपना कीबोर्ड का अनुभव ले सकें कि मेरा कीबोर्ड कितना अच्छा काम कर रहा है या फिर कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है। समझ गए पहला पॉइंट। दूसरा कि वो 30 सेकंड का ब्रेक देगा, ठीक है, तो हम लोग भी लेंगे, लेकिन अभी नहीं लेंगे, टेस्ट के टाइम में लेंगे। अभी हम लोग एरर कंट्रोल कर रहे हैं, तो ABCD तो स्पेस डाल के प्रैक्टिस कर लिए। अब आपको हम 2 से 3 मिनट का टाइम लगा रहे हैं आप लोग के साथ, ठीक है। कितने मिनट का? 3 मिनट का टाइम लगा रहे हैं। और 3 मिनट में आप लोग से कोशिश की नहीं है, आप लोग पूरा तरह नहीं होता है कि 100% 200% कोशिश करना है कि एक भी एरर ना करें। इसका मतलब मेन मकसद मेरा यह है कि 10 मिनट के टाइपिंग में हम पहला 5 मिनट या पहला 6 मिनट हम अगर अपने आप को कंट्रोल करके 0 एरर पे मेंटेन कर लेते हैं, ठीक है। हमको नहीं ये सब कुछ नहीं पता कि हाफ स्पेस मतलब हाफ मिस्टेक क्या होता है, फुल मिस्टेक क्या होता है, कोई मतलब नहीं। ये सब सोचिएगा तो प्रैक्टिस करने की क्षमता क्या होगा, धीरे धीरे कमेगा, ठीक है। तो हमें अभी पहले भी आपको हम लोग आप लोग के लिए लगा रहे हैं कितना मिनट, 3 मिनट के लगा रहे हैं, ठीक है।
3 मिनट में 0 एरर मेंटेन करना। जिनका 2 से ज़्यादा एरर हो जाता है वो फेल के कैटेगरी में माने जाएंगे, यानी आपको फेल मतलब ये आप अपने आप को घोषित कर लिया कि हम फेल है, ठीक है। और जिनका 1 एरर, 2 एरर, 0 एरर या 2 एरर तक मैक्सिमम रहता है तो उनका ठीक रहता है। मेरा मेन मोटो है कि अपने आप को ज़्यादा देर तक शुरुआत में कंट्रोल करना, क्योंकि शुरू में हड़बड़ाहट होने के कारण क्या होता है, मिस्टेक होने लगता है, ठीक है। तो तैयार हैं आप लोग? अच्छा ये बताइए कि आप लोग को ABCD ये जो किए हैं इससे कितना परसेंटेज है एरर कमा है, मतलब बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है ना। तो ये चीज़ घर पे भी आप लोग से कीजिएगा, ठीक ना। मतलब जिनके व्यवस्था है ना घर पे, वो घर पे भी कीजिएगा। यहाँ पर चूँकि बहुत ज़्यादा समय मिल नहीं पाता है भीड़ के कारण, या फिर भीड़ के कारण थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत हो जाता है, टेस्ट भी तो आप लोग को यहाँ देना है, तो घर पे भी ये चीज़ क्या कीजिएगा, लागू कीजिएगा, ठीक ना। चलिए तैयार हैं? कितना? 3 मिनट का, ठीक है। चलिए स्टार्ट। रुक जाइए, रुक गए? कितना एरर गया आपका? सबसे उधर बताइए कितना? 4 एरर चल गया जी। आपका जी? हाँ। आपका कितना एरर गया? 3 एरर। आपका 0। तो आपका ज़्यादा जाता है। देखिए आपका भी जी एक चीज़ आपका गलती था, तो आप बंद किए फिर ऑन किए, ये चीज़ नहीं करना है, ठीक ना। शुरू में ही मेंटेन कीजिए उस चीज़ को। कितना एरर गया जी आपका? 2 एरर गया है। आपका जी? वो मत बताइए, गया कितना ही बताइए। 8 गया है, उसको कम कीजिए उस चीज़। हाँ 4 गया है, ठीक है। तो मतलब आप लोग में से कुछ लोग का ठीक गया है, कुछ लोग का ठीक नहीं गया है। और जैसे हाँ अगर उस कीवर्ड पे आप कंट्रोल कर लीजिएगा तो सब पे कर सकते हैं, उसका स्पेस फंसता है, समझे ना, ठीक ना। तो अब एक्चुअल टेस्ट चालू किया जाए क्या? ठीक ना। चलिए टेस्ट नंबर 2 लीजिए। तो रात में इतना 11 बजे तक का क्लास है यार, बढ़िया से सबका हो जाएगा ना, एकदम 50 साल तक सुकून रहेगा। नहीं रहेगा, सही बात है कि गलत बात है? आपको तो पहले डायबिटीज हो जाएगा। हाँ इतना हो जाएगा। खिलाएगा ना नंबर में है ना। हाँ मतलब जरूरी है पहले से सेट है सब, बस दो हो जाए। तो होम मिनिस्टर बहुत तगड़ा होता है, देखने भारत का होम मिनिस्टर बहुत तगड़ा होता है। नहीं जी अभी टाइम लगेगा। हाँ हो सकता है कि हम भी यही सोच रहे होंगे कि वाला आप लोग सफल हो जाएगा तो करेंगे। नहीं ऐसा भी तो हो सकता है, क्या है जैसे आप ही कर लीजिएगा सर। हाँ चलिए हमारा बैनर लगेगा सर। हाँ चलिए शुरू किया जाए, ठीक ना।
तो याद रखिएगा जब भी शुरू करते हैं टाइपिंग तो थोड़ा सा मतलब स्लो में शुरू किया जाए, ठीक ना। अन्य तो क्या होगा ना, वो प्रेशर लास्ट तक रहता है, समझे, उस चीज़ का एरर का जो प्रेशर है ना लास्ट तक रहता है। तो चलिए स्टार्ट।